अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की वीडियो में ये टोयोटा FJ गाड़ी है। ये जो है काफ़ी लंबा सफ़र करने के बाद या गर्म होने के बाद या जो वेदर है वो गर्म हो तो फिर मिसिंग करती है। तो इसका जो है हम फ्यूल प्रेशर चेक करते हैं, उसके लिए मैंने गेज लगाई है। मेरे पास मौजूद जो गेज है इसमें इस गाड़ी का नॉर्मल प्रेशर जो है वो 3 बार से ऊपर या 3 बार तक होता है। तो देखते हैं इसका कितना है। हाँ, तो इसका वैसे तो प्रेशर ठीक है, लेकिन एक्सीलेटर देने से जो है ना 3 से कम हो जाता है, वो नहीं होना चाहिए। ये जो इसमें है थोड़ी सी प्रॉब्लम आ रही है। वैसे तो ये चल सकता है, लेकिन इसकी वजह से मसला करता है ये। मज़ीद अब इसकी जो है टैंकी खोलेंगे और देखेंगे, हो सकता है पंप उसने चेंज करवाया हो या कोई कचरा